दुनिया के 5 सबसे खतरनाक पक्षी। ये पक्षी बेहद शक्तिशाली और आक्रामक स्वभाव के लिए जाने जाते हैं। कैसिब्री ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी में पाया जाने वाला ये पक्षी अपने तेज पंजों और आक्रामक स्वभाव के लिए खतरनाक है। इसके पंजे इतने तीखे होते हैं कि इंसानों को गंभीर चोट पहुंचा सकते हैं। 2. ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग। दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग अपने मजबूत पैरों से एक ही किक में शिकारी को गंभीर नुकसान पहुंचा सकता है। 3. हॉपी ईगल। ये शिकारी पक्षी अमेज़न जंगल में पाया जाता है। इसकी तेज चोंच और पंजे इसे शिकार में माहिर बनाते हैं। 4. लेमर्जिया। इसे हड्डी तोड़ने वाला गिद्ध भी कहते हैं। यह ऊंचाई से हड्डियां गिराकर उन्हें तोड़ देता है। 5. स्वान यानी हंस। दिखने में शांत लेकिन खतरा महसूस होने पर हंस अपने पंखों और चोंच से हमला कर सकता है। ये पक्षी अपनी ताकत और स्वभाव के कारण बेहद खतरनाक माने जाते हैं।